Hello everyone, very good morning. This is Dharminder Singh. Welcome you again for PM Vidya Live Channel, and also you're watching this program on NCERT Official. And I also hereby welcome to all the viewers whosoever watching this program on the same channel. And definitely after watching this program, they will enlighten themselves one and all after around this globe. Right, so what we are going to do today, before I let you know this, let's take a look all the live telecasts which will be telecasting from NCERT Official. Yes, there you are. We'll start from English, that is the special live telecast for class 5, and there will be a story, Wonderful Ways, and that will be narrating by our expert in a short while earlier. Followed by class 7 student, that session would be for language Urdu, Patthar Ka Soup, so don't miss this. And then after, from 2:30 to 3, there would be a session for class 7 social science, and there we will discuss about our environment, which is so, you know, pigment. And then after, for by 3 to 3:30, science for class 8 student. There will be a great topic, crop production and management, and that will be the part second. If you miss the part one, link will be available on NCERT Official, so you can go down there and watch the part one of crop production and management. Right, and then after 3:30 to 4, there would be a very interesting session for mathematics for class 8 students. There you will understand what equipment, exponents and powers. That will be also part second. If you miss the first one, you need to do the same. Visit NCERT Official, link will be there, and you can watch that program there. 4 to 5, that will be the time for webinar, as you all know, and we are going to discuss about assessment made easy with Backpass, which is the terrific tool you will be able to understand. And then after, Sahyog will be followed. That's a very, very important program. So you will discuss, and we all will be able to know about understanding and managing substance abuse, because this is going to be very, very relevant, because the situation, this is awful. So under these circumstances, this program is going to be very, very crucial. So don't miss that. Now, let's talk about today's session, and here we are going to discuss about a story which is Wonderful Waste, and this is for class 5. Now, related to this, if you have any questions, any query, then you can get back to us on our toll-free number. You can see the toll-free number on your television screen, which is 8800-440-559. You can send your questions, your suggestions through mail as well on our official mail ID for class 5, which is dts.class5@ciet.nic.in. To watch this session live, I already told you where you can go, where you can visit. You can see this program live on PME Vidya channel number 5, and also on NCERT Official YouTube channel. It's time to introduce our expert now. So beautiful story is waiting for us. So please welcome Ms. Shilpa Gupta, and she is a special education teacher from St. Mark's, Mirabagh, Pashchim Bihar, New Delhi itself. I welcome you, Ms. Gupta. Thank you, sir. Right, so before we go ahead, we all would like to know, because the concept of storytelling, if we talk about inclusive classroom, so this is need to be understand in an initial stage, that how this prospect will work if we talk about the storytelling. So if we could introduce this concept of storytelling like Wonderful Ways to our viewers who are watching this program for special needs. Yes, very good question, sir. Very good question to start with. Basically, as we all know, our special children are different in their learning styles. Like, some learn by just watching, they are visual learners. Some learn by auditorily hearing the things. Some learn by moving their body. That means they are kinesthetic learners. And some learn by touching and feeling the objects. So when we have to introduce the concept of waste, and that to a wonderful waste, we have to use various modalities, and we have to give them various options for the same. For example, when we are talking about the classroom waste, we can tell them that there are pencil shavings, the tissue papers, the foil papers, which is not useful and they throw into the dustbin, is a kind of waste. And then it is not a regular mode of teaching these days. Children are not going to the school. So we can teach them online that whatever material it is coming out of the kitchen, which is the waste material, like the peel of the vegetables, tea leaf which are being used, jo hum chai patti banake, jo baki ki chai patti jo bach jati hai, un cheezon ko अगर वो छू के महसूस करके खुद डस्टबिन में फेंक कर हम उन्हें ये सब बता सकते हैं कि कैसे कौन सी चीजें वेस्ट होती हैं। चलिए, तो कॉन्सेप्ट तो समझ में आया, फिलहाल आधारशिला बन गई है कि जो वेस्ट चीज़ें हैं डे टू डे लाइफ में, वो जहाँ पर हैं उनके बारे में हमें जानकारी तो होती है, ध्यान देते हैं नहीं देते हैं,
आपसे तो खैर जरूर देने वाले हैं। अब प्रश्न उठता है कि व्हाट आर दी वेस्ट मटेरियल्स इन आर डे टू डे लाइफ, जिसका आपने अभी जिक्र किया है, एज वी जस्ट लेट अस नो अबाउट, सो हाउ वी कैन इंक्रीज ऑब्जर्वेशन ऑफ CWSN स्पेशल नीड्स चाइल्ड यू नो टूवर्ड्स दी वेस्ट मटेरियल्स, तो उनको भी तो मालूम चलना चाहिए, आई थिंक कहीं ना कहीं वो वाकिफ है, थोड़ा सा और इस पर प्रकाश डालने की कोशिश करें, सो वी कैन पुट सम लाइट ऑन दिस। जी सर, जैसे मैंने पहले भी बताया कि वेस्ट मटेरियल इज समथिंग विच इज अनवांटेड और रिजेक्टेड, जो भी चीज हम अपने डेली मर्रा में काम में नहीं ले सकते दैट इज वेस्ट अकॉर्डिंग टू अस, एंड उसकी क्लासिफिकेशन हर किसी के लिए अलग हो सकती है, हो सकता है वही चीज हमारे लिए काम की हो और बच्चों के लिए काम की ना हो। तो वेस्ट मटेरियल बहुत सारी जगहों से हमें मिलता है, जैसे घर में वेस्ट मटेरियल है, हॉस्पिटल्स में वेस्ट मटेरियल है, स्कूल्स में वेस्ट मटेरियल है। अब हमें बात करनी है चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स की, कि हम उनकी अटेंशन, उनकी ऑब्जर्वेशन स्किल्स इन चीजों के प्रति किस तरीके से बढ़ा सकते हैं। तो उसके लिए हमें इन चीजों का एक्सपोजर उन्हें देना होगा ताकि वो इन चीजों को सीख सकें। हमें उन्हें इन चीजों को यूज करना सिखाना होगा कि कैसे हम इन चीजों को और अच्छे से दोबारा से रीयूज कर सकते हैं और उससे किस तरीके से नई नई चीजें बना सकते हैं। जैसे हम पेंसिल, बच्चे नॉर्मली पेंसिल शेविंग्स यूज करते हैं, पेंसिल शेविंग्स बनाते हैं, और फिर उसके बाद हम उनको सिखा सकते हैं कि पेंसिल शेविंग से किस तरीके से एक सुंदर सा ग्रीटिंग कार्ड बनाया जा सकता है, या रबर बैंड से, बैंगल से हम किस तरीके से एक अच्छी सी सीनरी बना सकते हैं। और हम बच्चों को ये भी सिखा सकते हैं कि कैसे हम वेस्ट सीडी से पेन स्टैंड बना सकते हैं, या जो बॉटल्स जिनके अंदर हम जूस या कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पीते हैं, तो किस तरीके से हम उनके अंदर प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं। तो बेसिकली हमारी बात आती है कि हम अपने बच्चों को किस तरीके से चीजों को जनरलाइज करना सिखाते हैं, कैसे वो डेली मर्रा में अपनी नीड के अकॉर्डिंग वेस्ट मटेरियल को भी यूज कर सके। इसीलिए आज की स्टोरी का नाम भी है वंडरफुल वेस्ट, एंड आई एम सो एक्साइटेड टू रिसाइट दिस स्टोरी टू ऑल द चिल्ड्रन। 100% एंड आई एम अबाउट टू टेल यू द सेम थिंग। इससे पहले कि मैं नेक्स्ट एक इशू पर जाऊं, एक बार देख लेते कि स्टोरी क्या बोलती है, सो वी कैन स्टार्ट नरेटिंग स्टोरी प्लीज। यस एग्जैक्टली सर, ऑलराइट, चलिए जब तक स्टोरी हमारे सामने आ रही है, यस आई थिंक आर वी रेडी। राइट, वंस द महाराजा ऑफ ट्रावणकोर ऑर्डर्ड अ ग्रैंड डिनर इन हिज पैलेस। तो एक बार की बात है, महाराजा ट्रावणकोर, अब हम बात कर रहे हैं सिटी ट्रावणकोर की, तो हमें ये समझ में आना चाहिए कि हम साउथ इंडिया की किसी सिटी के बारे में बात कर रहे हैं। और हमारे स्पेशल बच्चों को हमें ये सिखाना जरूरी है कि डायरेक्शंस कौन कौन सी होती हैं, नॉर्थ डायरेक्शन ऊपर की तरफ और साउथ डायरेक्शन नीचे की तरफ। तो साउथ इंडिया में एक ट्रावणकोर सिटी में एक बार एक महाराजा ने बहुत ही आलीशान, ग्रैंड, मतलब बहुत बड़ा डिनर अपने पैलेस में, अपने महल में ऑर्गेनाइज करा। इन द आफ्टरनून बिफोर द डिनर द महाराजा एंटर्ड द किचन टू सर्व द डिशेस दैट हैड बीन प्रिपेयर्ड फॉर द फीस्ट। तो आफ्टरनून में जैसे हमें क्यूरियोसिटी होती है घर में कि आज मम्मा ने किचन में क्या बनाया है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, इसी तरह उन्हें भी बहुत क्यूरियोसिटी हुई कि मैं जाकर देखूं आज जो मैंने इतनी बड़ी दावत रखी है उसमें मैं जाकर देखूं, मैं सर्वे करूं, मैं जांच पड़ताल करूं कि आज किचन में क्या बना है। What are you going to do with those vegetable scraps? He asked the cook, pointing to the basket of scraps near the cook. तो उन्होंने पॉइंट करते हुए वेजिटेबल बास्केट के बास्केट थे जिसमें छिलके रखे हुए थे कुक ने, उसको पॉइंट करते हुए कुक से पूछा कि आप इन वेजिटेबल स्क्रैप्स का क्या करने वाले हैं। द कुक रिप्लाइड, दे आर वेस्ट, वी विल थ्रो देम अवे। तो कुक ने रिप्लाई किया कि ये सब वेस्ट हैं और हम इन्हें फेंक देंगे। जैसे कितनी सारी चीजें होती हैं, जैसे मैंने पहले पेंसिल शेविंग्स का एग्जांपल दिया कि पेंसिल शेविंग्स जनरली हम फेंक देते हैं, या जितनी भी पेट बॉटल्स हमारे घर में आती हैं उन सबको भी हम फेंक देते हैं। लेकिन राजा जी एक इन चीजों के लिए क्यूरियस थे कि किस तरीके से हम इन
सब्जियों के छिलकों को भी यूज कर सकते हैं, तो इसीलिए वो कुक से पूछ रहे थे कि तुम इनका क्या करोगे, और कुक ने कहा कि ये सब तो वेस्ट है, ये कूड़ा है, मैं तो इन्हें फेंक दूंगा। यू कैन नॉट वेस्ट ऑल दीज बिट्स एंड पीसेस ऑफ वेजिटेबल्स, फाइंड अ वे टू यूज देम। द महाराजा कमेंडेड स्टर्नली एंड वॉक्ड अवे। तो महाराजा ने उसको स्टर्नली, स्टर्नली मतलब क्या होता है, स्टर्नली का मतलब होता है जब हम पक्के से किसी को कहते हैं कि आपको जो मैं बात बोल रहा हूं आपको वही काम करना है। तो उन्होंने कुक को बोला कि तुम ये छोटे छोटे जो सब्जियों के पीसेस हैं और छिलके हैं इनको तुम वेस्ट नहीं कर सकते, ये वेस्ट नहीं है वेजिटेबल्स के, तुम्हें कोई ना कोई तरीका निकालना पड़ेगा जिससे तुम इन सारे वेस्ट को, जिसे तुम वेस्ट कह रहे हो, इसे तुम दोबारा से यूज कर सको। और ये कह के राजा जी वहां से चले गए। द कुक वॉज इन अ फिक्स एंड केप्ट स्टेयरिंग एट वेजिटेबल स्क्रैप्स फॉर सम टाइम। नाउ कुक वॉज इन अ फिक्स, इन अ फिक्स इज अ फ्रेज। सो इन अ फिक्स का मतलब क्या होता है कि अब कुक सोच में पड़ गया और उन सब्जियों के छिलकों को बहुत देर तक घूरता रहा कि अब मैं इनका क्या करूं, सोच में पड़ गया, मैंने तो आज तक कभी कोई डिश नहीं बनाई इन छिलकों से, नाउ व्हाट विल आई डू, द किंग इज आस्किंग मी टू मेक अ डिश आउट ऑफ इट एंड आई हैव नो आइडिया हाउ टू कुक अ डिश आउट ऑफ इट, सो आई हैव टू एक्सपेरिमेंट। सो ही वॉज कॉन्टिन्यूसली थिंकिंग, डीप थिंकिंग, सो मेनी थॉट्स गोइंग एंड कमिंग आउट ऑफ हिज माइंड, सो ही वॉज in a fix. Suddenly, an idea flashed across his mind. He took all the vegetable bits, washed them and cleaned them well. Suddenly, एकदम अचानक से उनके दिमाग में एक idea आया। उन्होंने जितने भी छिलके थे उनको अच्छे से wash किया और clean किया। जैसे हम घर में जितनी भी सब्जियां आती हैं या हम कच्चे फल लेकर आते हैं, सो व्हाट डू वी डू, वी वॉश देम प्रॉपरली एंड देन ओनली वी ईट। तो हमें ये प्रैक्टिस बनानी है, हमें ये स्टोरी ये भी सिखा रही है कि जब भी हम कोई वेजिटेबल्स या फ्रूट्स मार्केट से खरीद कर लाते हैं तो हमें पहले उन्हें अच्छे से वॉश करना है और फिर क्लीन करना है, क्योंकि आजकल कोरोना टाइम है, सभी बच्चों को इस बारे में जानकारी है और मेरे सारे लर्नर्स जो हैं वो अपने अपने आप में बहुत अलर्ट हैं। दे वॉन्ट टू सेफली सिक्योर देमसेल्व्स एंड देयर फैमिली मेंबर्स एज वेल। तो अगर आपके घर में कोई सपोज भूल भी जाता है किसी चीज को वॉश करना, वेजिटेबल को या फ्रूट्स को, तो आप उनको आपकी ड्यूटी बनती है आपको रिमाइंड कराएं इस चीज के लिए। सो हम इस तरीके से अलर्टनेस और भी बढ़ाते हैं अपने बच्चों के अंदर। Then he cut them into long strips, long long, patli patli strips mein unhone usko kata. He put them in a huge pot. Ab yahan pe photo kya dikha rahi hai? He cook ek bade se pot ko fire pe rakh kar uske andar kuch paka rahe hain. So he put them in a huge pot and placed on the fire to cook. अब उन्होंने वो सारे छिलके जो थे लंबे लंबे स्ट्रिप्स में काटकर उस ह्यूज पॉट में रखे और उसको फिर फायर के ऊपर रखा ताकि वो उसको कुक कर सके। नेक्स्ट ही ग्राउंडेड सम फ्रेश कोकोनट, ग्रीन चिलीज एंड गार्लिक टुगेदर। अब उन्होंने क्या करा कि कुछ फ्रेश कोकोनट, ग्रीन चिलीज और गार्लिक तीनों को मिलाकर उनका एक पेस्ट बनाया। जैसे आपकी मम्मी घर में कभी कभी धनिया की चटनी, पुदीना चटनी बनाती हैं, है ना, तो इसी तरीके से उन्होंने ग्राउंड करके सब फ्रेश कोकोनट, ग्रीन चिलीज और गार्लिक को मिला के उन्होंने एक पेस्ट बनाया। अब ये फ्रेश कोकोनट, ग्रीन चिलीज और गार्लिक क्या है, ये है इंग्रीडियंट्स। जब भी हम कोई डिश बनाते हैं तो उसमें कोई ना कोई इंग्रेडिएंट जरूर डलते हैं। तो हमें अपने बच्चों को ये अलर्टनेस से सिखाना है कि हम जब भी कोई डिश बना रहे हैं तो उसके अंदर क्या क्या इंग्रेडिएंट्स यूज हुए,
हमने उन्हें किस तरीके से काटा, पील करा, सॉल्ट मसाले हमने कौन कौन से यूज करे, उसका कुकिंग टाइम क्या था। तो ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं जब हम बच्चों का अटेंशन ग्रैब करने की कोशिश करते हैं टुवर्ड्स द स्टोरी एंड टुवर्ड्स द वेरियस थिंग्स विच आर इंक्लूडेड इन द चैप्टर एंड विच विल हेल्प द चाइल्ड इन अंडरस्टैंडिंग डे टू डे रूटीन एज वेल। तो उन्होंने क्या करा कि चटनी बनाई फ्रेश कोकोनट ग्रीन चिलीज और गार्लिक की। He added this paste and some salt to the cooking vegetables. Now उन्होंने क्या करा कि उस पेस्ट को उठा के उस ह्यूज पॉट के अंदर जो उन्होंने फायर पे रखा हुआ था उस ह्यूज पॉट के अंदर डाल दिया और उसके अंदर कुछ सॉल्ट भी मिला दिया। बिकॉज मोस्टली वेन वी आर कुकिंग सम डिश देन वी मेक इट सॉल्टी। तो यहाँ हम अपने बच्चों को वेरियस टेस्ट के बारे में भी नॉलेज देते हैं कि कैसे कोई डिश सॉल्ट डालकर सॉल्टी हो जाती है, शुगर डालकर स्वीट हो जाती है, स्पाइस डालकर स्पाइसी हो जाती है, और अगर उसके अंदर हम बिटर गार्ड डाल दें जो कि हम डालते नहीं है, अलग से बनाते हैं बिटर गार्ड को, तो कैसे कोई डिश कड़वी भी हो जाती है। सो ही एडेड दिस पेस्ट एंड सम सॉल्ट टू द कुकिंग वेजिटेबल्स सो दैट it becomes more yummy. A tempting smell started coming from the pot. बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी पॉट से। जैसे मम्मी अगर हमारा फेवरेट फूड बनाती हैं, तो किस तरीके से हम खिंचे चले जाते हैं किचन की तरफ और हमें बहुत ही अच्छा लगता है कि वो जो खुशबू है वो हमें किस तरीके से अट्रैक्ट करती है टुवर्ड द किचन। Be the child a visual learner or a auditory learner or a kinesthetic learner or a tactile learner. Smell is one of the factor. It's one of our sensory organ which attracts every learner. So now he whipped some curd and added it to the curry. तो उन्होंने क्या करा कि curd को whip करा। Whip करने का मतलब क्या होता है? जोर-जोर से फेंटना। और उसको फिर उठा के उन्होंने उस करी में डाल दिया। He also poured a few spoonful of coconut oil and decorated the dish with curry leaves. उन्होंने कुछ few spoonful of कुछ चम्मच भर के कोकोनट ऑयल डाला और अपनी डिश को बहुत ब्यूटिफुली करी लीव्स से डेकोरेट करा। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि हम बात कर रहे हैं ट्रावनकोर, एक ऐसी सिटी जो कि साउथ इंडिया में पाई जाती है। एक चीज और बताना चाहूंगी यहाँ पे मेरे लर्नर्स को, दैट जब भी हम किसी डिश के अंदर कोकोनट ऑयल और उसको करी लीव्स यानी कड़ी पत्ता से हम उसको डेकोरेट करते हैं, तो ये कुछ चीजें हमें ये बताती हैं कि ये डिश साउथ इंडिया को बिलोंग करती है। हर स्टेट की अपनी एक खासियत होती है, हर स्टेट का एक पर्टिकुलर डिश को बनाने का एक तरीका होता है और उनके जो मसाले हैं, उनके जो इंग्रेडिएंट्स हैं, वो भी अलग होते हैं। सो कोकोनट ऑयल और करी लीव्स हमें ये बताते हैं, किसी भी डिश में अगर कोकोनट ऑयल या करी लीव्स डलते हैं तो वो हमें ये बताते हैं कि वो डिश साउथ इंडिया को बिलोंग करती है। ठीक है, तो उन्होंने ये डिश बनाई और उसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगी और फिर उन्होंने कोकोनट ऑयल और करी लीव से उसको डेकोरेट करा। लो एंड बिहोल्ड, लुक व्हाट अ सरप्राइज, अ न्यू डिश वाज रेडी। सो लो एंड बिहोल्ड मींस व्हेन वी आर सेइंग लुक व्हाट अ सरप्राइज, वी आर सो सरप्राइज्ड। हमने कभी सोचा भी नहीं था कि हम वेस्ट मटेरियल से जो वेजिटेबल पील्स हैं, उन वेस्ट मटेरियल से हम सब्जियां भी बना सकते हैं, हम उनसे डिश भी बना सकते हैं। कोई हमने कभी ये चीज नहीं सोचा था। तो खुशी में जो कुक था उन्होंने उस चीज को बोला, लो एंड बिहोल्ड द न्यू डिश वॉज रेडी। सो नाउ द न्यू डिश वॉज रेडी एंड ही वॉज सो एक्साइटेड कि मैंने पहली बार कोई एक्सपेरिमेंट करा और मुझे इतनी अच्छी टेम्पटिंग स्मेल उस डिश में से आ रही है। द कुक सर्व दिस न्यू डिश टू द गेस्ट दैट इवनिंग। तो कुक ने जो वो न्यू डिश थी उस इवनिंग गेस्ट को सर्व करी, उन्हें परोसी।
everyone was eager to know the name of the new dish. हर कोई इतना उत्सुक था, eager. जैसे मम्मा ने अगर किचन में कुछ बनाया है और आपको सिर्फ स्मेल आ रही है, आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे कि मम्मी ने क्या डिश बनाई है, तो आप कितने उतावले हो जाते हैं देखने के लिए कि कैसे मम्मी ने हमारे लिए क्या चीज बनाई है. समटाइम्स ये ईगरनेस का कंसेप्ट हमारे बच्चों में होता है, कई बार ये ईगरनेस का कंसेप्ट हमारे बच्चों में नहीं होता. तो हमें कई बार इन चीजों को भी हमारे स्पेशल बच्चों को सिखाना पड़ता है कि क्यूरियोसिटी, ईगरनेस क्या होती है, जिसे हम सोशल स्टोरीज के थ्रू समझा सकते हैं उन्हें. द कुक थॉट एंड थॉट. अब कुक ने सोचा और बहुत सारा सोचा. देन अ नेम केम टू हिज माइंड. अब एक नाम उनके दिमाग में आया, क्योंकि अब डिश का नाम रखना था. तो उन्होंने सोचा, बहुत सोचा. उन्होंने सोचा कि मैंने इतनी अच्छी डिश बनाई है, पहली बार बनाई है वेजिटेबल पील से, तो मैं इसका नाम क्या रख सकता हूं. ही नेम्ड इट अवियल. ही नेम्ड इट अवियल. तो बार बार जब हम रिपीट करते हैं तो हमारे बच्चों को ये चीज समझ में आती है कि किस तरीके से हमें वो चीज मेमोराइज करनी है और क्या चीज इंपॉर्टेंट है जिसे हमें मेमोराइज करना है. तो उन्होंने क्या रखा नाम, उन्होंने नाम रखा अवियल. अवियल बिकेम फेमस ऑल ओवर केरला एंड इज नाउ वन ऑफ द डिशेस इन ट्रेडिशनल केरला फीस्ट. सो अवियल जो थी वो पूरी केरला में बहुत फेमस हो गई, मतलब बहुत प्रचलित हो गई. सब लोग अवियल बनाने के लिए डिश की रेसिपी देखने लगे. जैसे हमको सपोज मटर पनीर बहुत पसंद है, तो हम क्या करेंगे, यूट्यूब में उसकी रेसिपी देखेंगे और अच्छे से अच्छा मटर पनीर बनाएंगे. तो इसी तरीके से अवियल जो थी वो उस स्टेट की एक बहुत ही फेमस डिश बन गई, ट्रेडिशनल डिश बन गई. ट्रेडिशनल डिश से हम क्या समझते हैं कि जब भी कोई त्योहार होते हैं हम उस डिश को जरूर बनाते हैं. मिस गुप्ता, बिकॉज समय हमारे पास बहुत कम है, सो आई वांट यू टू फिनिश द स्टोरी बेटरली, बिकॉज वी हैव गॉट सम क्वेश्चंस टू बी टॉक अबाउट एज वेल. सो इफ यू कैन फिनिश दिस स्टोरी अर्ली. जी सर. सो ट्रेडिशनल केरला फीस्ट में अवियल बनाई गई. एंड इमेजिन इट ऑल केम फ्रॉम अ बास्केट ऑफ वेस्ट. क्या कभी कोई ये सोच सकता था कि जो डिश थी वो जो वेजिटेबल पील्स की जो बास्केट थी उससे बनाई. कोई भी ये चीज नहीं सोच सकता था. इनफैक्ट द कुक वॉज ऑल्सो नॉट इमेजिनिंग द सेम. सो ही वॉज वेरी एक्साइटेड एंड ही वॉज वेरी हैप्पी. सो आपने देखा कि किस तरीके से बास्केट फुल ऑफ वेस्ट को भी उन्होंने वंडरफुल वेस्ट बना दिया. ब्यूटीफुल, दैट वॉज द ब्यूटीफुल स्टोरी. और बड़ा मजा आया सुन के. खैर, भूख भी लग गई जिस तरीके से आपने इस कहानी को सुनाया, बताया जिस तरीके से वो बनी हुई. एक टर्म को हम सुनते हैं जिसको हम बोलते हैं कि सिक्वेंसिंग स्किल्स. आई थिंक हम सभी इस नाम से वाकिफ हैं. अगर इस सिक्वेंसिंग स्किल को हमें अपने बच्चों को सिखाना है, स्पेशली वेन वी टॉक अबाउट द स्पेशल नीड्स चाइल्ड. दूसरा चीज़ और भी मैं इसमें कनेक्ट कर रहा हूँ कि पहले तो वो सिक्वेंसिंग स्किल्स क्या हैं, और अगर इन स्किल्स को डेवलप करना है तो वो मेथड्स क्या होने चाहिए, किस तरीके से हम उनको सिखा सकते हैं. सो आई एम पुटिंग बोथ द क्वेश्चन साइमल्टेनियसली बिकॉज वी आर लैकिंग विद द टाइम. तो कैसे डे टू डे लाइफ की जो रूटीन्स हैं उसमें उन मेथड्स को कैसे जनरेट किया जा सकता है. सो फर्स्ट इज सिक्वेंसिंग स्किल, देन आफ्टर फॉलोड बाई द मेथड्स. वेरी क्विकली. ओके सर. सर बेसिकली सीक्वेंसिंग स्किल्स आर द एबिलिटीज टू ऑर्गेनाइज आवर थॉट्स, आवर एक्शंस, आवर लैंग्वेज एंड द इवेंट्स इन ऑर्डर. सो बेसिकली हमने ये चीज देखी है कि जो हमारे स्पेशल बच्चे होते हैं वो इवेंट्स तो बता देते हैं. आज स्कूल गए, स्कूल में जाकर क्या हुआ, वो हमें बता तो देते हैं, लेकिन पूरे सीक्वेंस में नहीं बता पाते कि पहले मैं स्कूल गया, आज फर्स्ट पीरियड में मैम ने ये कराया, सेकेंड पीरियड में ये कराया. इनफैक्ट कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिन जो सिर्फ इनफैक्ट ये भी नहीं बता पाते कि हमने ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर में क्या खाया था. तो ये एक एबिलिटी होती है बच्चों के अंदर ऑर्गेनाइज, ताकि वो अपने थॉट प्रोसेस को, अपने एक्शंस को, अपने लैंग्वेजेस को, लैंग्वेज जो उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स होती हैं उनको ऑर्गेनाइज करना सीखें. बेसिकली ट्रबल कहाँ होती है कि वो पहले चीजों को अंडरस्टैंड नहीं कर पाते और फिर उसको पर्टिकुलर सीक्वेंस में ऑर्डर नहीं कर पाते. सो इसलिए ये प्रॉब्लम अराइज होती है. कुछ मेथड जो
जो दो मेथड्स के बारे में आज मैं बात करने वाली हूँ कि कौन से दो मेथड्स हैं जिनकी वजह से हम सीक्वेंसिंग स्किल्स को और एनहांस कर सकते हैं, उनमें पहला आता है सीक्वेंस स्टोरीज। जैसे मैंने अभी चैप्टर एक्सप्लेन करते हुए सोशल स्टोरीज के बारे में भी बताया, तो सोशल स्टोरीज या सीक्वेंस स्टोरीज हम फ्लैश कार्ड्स के थ्रू भी करवा सकते हैं। मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बताती हूँ। जैसे बहुत छोटी सी बात है, हमें बच्चों को ये सिखाना है कि कैसे हम पौधों को उगाते हैं, तो बच्चों को सीक्वेंस में सिखाने के लिए हम पहले ये दिखा सकते हैं कि हमने पॉट में हम चार तरीके के कार्ड बना सकते हैं, जिसमें हम बच्चे को पहले ये दिखाएं कि पहले हम मिट्टी खोदते हैं, उसके बाद हम उसमें सीड्स डालते हैं, फिर हम रोज थोड़ा थोड़ा पानी गमले में देते हैं, और उसके थोड़े दिनों के बाद उसमें प्लांट्स आते हैं और फिर फूल खिल जाते हैं। तो इन्हीं कार्ड्स को जब हम रैंडम मैनर, मतलब अनऑर्गेनाइज्ड मैनर में रख कर और उन्हें फिर दोबारा सीक्वेंस ऑर्डर में लगाने के लिए कहते हैं, तो उनकी सीक्वेंसिंग स्किल्स में इम्प्रूवमेंट आती है। दूसरा मेथड है टास्क एनालिसिस। टास्क एनालिसिस भी डेली रूटीन की चीजों में यूज होता है। जैसे हमारे जो स्पेशल बच्चे हैं, उनको चीजें मेमोराइज करने में जो दिक्कत परेशानी आती है, उसमें हम ये कर सकते हैं कि उनकी जो हम जो उनका जो पर्टिकुलर स्किल वो लैक कर रहे हैं या जो चीज उन्हें याद नहीं हो रही है, हम उनको छोटे छोटे फ्रैगमेंट्स में बांट दें, जिसे चंकिंग भी कहा जाता है। तो उन चीजों को जब हम छोटे छोटे पार्ट्स में बांट देते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझे बच्चे को क्लोदिंग सिखाना है कि आपको शर्ट कैसे पहननी है, तो मैं स्टेप बाय स्टेप अगर उसे चीजें सोशल स्टोरी के फॉर्म में, एक स्टोरी के फॉर्म में जब मैं उसे एक्सप्लेन कर देती हूँ, तो बच्चे के लिए आसान हो जाता है। आपने जो दो मेथड्स बताए हैं डेफिनेटली वो बहुत कमाल की है। मैं समझता हूँ कि सभी को उसको फॉलो करना चाहिए। समय हमारे पास बिल्कुल भी नहीं है, जल्दी से हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट के ऊपर, वो है थ्री की वर्ड्स। तो अतुल जी हमारे साथ मौजूद हैं, देख रहे हैं आप उनको टेलीविजन स्क्रीन पर। अतुल, इफ यू कैन साइन फॉर ग्रांट, दिस इज द फर्स्ट की वर्ड फॉर आवर सेशन, ग्रांट or grant, whatever you say. All right. Second thing is survey. देखा था आपने राजा को किस तरीके से सर्वे हुआ था, सर्वे, ब्यूटिफुल। एंड द थर्ड वन इज टेम्पटिंग, ब्यूटिफुल स्मेल, टेम्पटिंग, देयर यू आर, राइट। थैंक यू सो मच अतुल। नाउ गो बैक अगेन टू मिस शिल्पा गुप्ता, यू आर द सुपर गुरु ऑफ टुडेज सेशन, सो व्हाट असाइनमेंट you would like to give to our you know our viewers, quickly you need to give this. So the basically the segment is homework, so you need to give your homework to your viewers. Okay sir. So basically I am taking one of the questions from the textbook Marigold, unit 1 chapter 2, Wonderful Waste. The question says, avial is a dish made in Kerala. Do you have a similar dish in your state made from a mix of many vegetables? First part is, what is it called? Note down the ingredients used to make it. Write down the recipe. Present attractively and display on the class board. तो बच्चों की needs को देखते हुए मैंने इसमें ये need based modification किया है, जहां हम उनको बोल सकते हैं that you have to audio record the name of the dish and recipe of your state which is made of many vegetables. जो भी सब आपकी state में जो quality है, जो vegetables बहुत frequent, बहुत सारी vegetables से जो बनती है recipe, ऐसी dish, उसकी recipe और उसका नाम आप audio record करिए. Then I can ask, write down the spellings of the dish and any two ingredients in braille. Learn how to sign the ingredients of your dish in Indian Sign Language. There are many videos available on the internet, on the YouTube for the same. Right. Thank you so much. We are finished with the time now. So thank you so much for watching this incredible session of learning. And I'm extremely grateful to our guests who enlightened our viewers with their immense knowledge and intellect. So thank you so much, Ms. Shilpa Gupta, for your valuable time you have given to our viewers. Thank you so much once again. Thank you so much, sir.
And thank you so much, all the viewers. Keep watching PM eVidya channel and NCERT official. So that's it for today's session now. And tomorrow we will be available once again while having an exciting session for our viewers. So don't go anywhere unnecessarily. Be at home and keep watching PM eVidya and also NCERT official. Allow me to go now. Namaskar.